बजरंग मेडिकल स्टोर की तरफ से सुनील नरवाल नई दवाई के बारे में जानकारी देते हुए भाई आज हम आपको खांसी के सिरप के बारे में बताएंगे जिसका नाम कप ड्रिल है और ये इंटास कंपनी का आता है। इसका MRP 116 रुपये है और ये 9/2025 में एक्सपायरी है। भाई ये कप ड्रिल सिरप है ना जो मार्केट में आपको 60 रुपये का 80 रुपये का और कहीं कहीं पे तो 100 रुपये का भी देते हैं। आपको ये है ना बजरंग मेडिकल स्टोर पे मात्र मिलने वाला है आपको भाई साहब ये 20 रुपये का। ठीक है, इसको आप बजरंग मेडिकल स्टोर से खरीदें और स्कीम का लाभ उठाएं। आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें व शेयर करें। बजरंग मेडिकल स्टोर सुनील नरवाल।